दोस्तों ये देखिए हमारे पास ओनिडा की वॉशिंग मशीन है, जिसके इसके बेस प्लेट में जो प्लेट लगा रहता है ड्रम में नीचे की साइड में, वो इसमें भी जंग लग गया है। ठीक है दोस्तों, जब भी हम इस मशीन को चला रहे थे तो ये मशीन खन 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 की आवाज़, बहुत सारी आवाज़ कर रही थी, जैसे इसका जंग का टुकड़ा टूट के इसके ड्रम में घूम रहा था, ड्रम घूमने के टाइम पे इसके साथ साथ में। ठीक है दोस्तों, तो इसको हमने पूरा खोल के इसके इनर ड्रम को हमने बाहर निकाल लिया है। अब इसको प्लेट को हम बाहर निकाल के इसमें बढ़िया से हम जो है इसको ग्राइंडर की मदद से सारा जो है इसका जंग छुड़ाएंगे। ये देखिए इसके, ये देखिए मूर्छा है जो उसके प्लेट में से निकला हुआ है दोस्तों, जंग। ठीक है दोस्तों, अब देखिए इसको बढ़िया से हम खोलेंगे, इसको बाहर निकाल के इसको ग्राइंडर की मदद से इसको बढ़िया से जो है इसका जंग निकाल के दोस्तों, फिर इसमें ब्लैक पेंट लगा के, पेंट हमारे पास रखा हुआ है, इसको पेंट लगाने के बाद उस पेंट सुखा के फिर हम इसको मशीन को पैक करेंगे। ठीक है दोस्तों, फिर आपको भी दिखाएंगे इस मशीन में से आवाज़ आना बंद हुआ या नहीं, जो खन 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 की आवाज़ आती थी दोस्तों, वो बंद हुआ या नहीं। पहले देखिए हम इस प्लेट को खोल लेते हैं, तो दिखाते हैं कि कैसे इसको साफ़ करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आप लोग भी वीडियो में बने रहिए, आप लोग भी देखते रहिए। अगर आप लोग के पास भी ओनिडा की वॉशिंग मशीन है दोस्तों, ऐसी प्रॉब्लम आ रही है तो उस मशीन में कोई दिक्कत नहीं है, बस इसका जो है नीचे वाला बेस प्लेट होता है, ये जो है जंग लग के ख़राब हो जाता है। ये ज़्यादातर ओनिडा के ही मशीन में होता है प्रॉब्लम दोस्तों। तो आप इसको मशीन को बढ़िया से खोलिए, इसके ड्रम को बाहर निकालिए, बाहर ड्रम निकाल के इसके जो है बेस पैनल के प्लेट को निकालिए बाहर। बाहर निकाल के देखिए स्क्रू ड्राइवर की मदद से, स्पैनर की मदद से जैसे हम निकाल रहे हैं, इसको आपको भी ऐसे खोल के बाहर निकाल लेना है। इसका जंग जो है बढ़िया से ग्राइंडर की मदद से या बालू पेपर से या पटक के इसको, जो जैसे भी आप इसका ये जंग निकालना आपको उचित लगे, वैसे उस तरीके से आप इसका जंग निकाल के, इसमें हो सके अगर आपके पास पेंट रखा हुआ है कोई, तो उसमें पेंट वेंट लगा के बढ़िया से इसको पैक करते हैं। देखिए इसका हमने सारा स्क्रू निकाल लिया है, अब इसको हम बाहर निकालेंगे। देखिए अब ये प्लेट पूरा बाहर आ जाएगी। ये देखिए दोस्तों, ये प्लेट बाहर आ चुका है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें से कितना जंग निकलता है। आइए चलते हैं इसको बाहर लेके, फिर आपको दिखाते हैं कि इसमें से कितना सारा जंग निकलता है। ठीक है दोस्तों, चलिए ये देखिए इसको पटक रहे हैं हम लोग। पटकने के बाद देखिए कितना सारा जंग निकल रहा है दोस्तों इसमें से। ये देखिए जितना ज़्यादा पटक रहे हैं उतना ज़्यादा ही जंग निकल रहा है दोस्तों इसमें से। इसको पहले पटक के इसमें से जो भी जंग या मूर्छा जो भी लगा हुआ है दोस्तों, इसको हम जो बढ़िया से छुड़ा लेंगे। उसके बाद फिर ग्राइंडर भी इस पर चला के इसको हम बढ़िया से एकदम क्लीन कर देंगे। ठीक है दोस्तों, आप लोग भी देखते रहिए। ये प्लेट अभी भी बहुत मजबूत है, ये ज़्यादा ख़राब नहीं है, केवल ये पानी में रहते रहते जंग लगने की वजह से ये समझ लीजिए इसका जो है 100% में से 80% हिस्सा अभी सही है, 20% ख़राब है। ये देखिए ग्राइंडर से घिस के हम इसको बढ़िया से इसका जंग निकाल के जितना निकल सकता है हम लोगों से, फिर इसमें वापस पेंट लगा के इसको वापस उसी ड्रम में मतलब टाइट कर देंगे दोस्तों। ठीक है, देखते रहिए आप लोग। ये देखिए ग्राइंडर चला के, देखिए दोस्तों हम लोग के पास ग्राइंडर अवेलेबल था तो हमने ग्राइंडर यूज कर लिया। आप लोग बालू पेपर से भी घिस सकते हैं इसको, या तो पटक पटक के ही छुड़ा सकते हैं। पटकने से भी काफ़ी हद तक छूट जाता है। ये देखिए ये दीपू भाई हमारे ग्राइंडर चला रहे हैं। जो भी जंग लगा हुआ है दोस्तों, जहाँ तक ग्राइंडर पहुँच सकता है वहाँ तक इसको घिस के बढ़िया से साफ़ कर देंगे। ये देखिए दोस्तों, लगभग एक तरफ का हमने इसको घिस के बढ़िया से साफ़ कर लिया है। अब हम इसको पलटी मार के, ये देखिए दूसरी तरफ इसको हम बढ़िया से घिसेंगे। जिस तरीके से हमने इसको आगे से घिसा है दोस्तों, उसी तरीके से हम इसको दूसरी तरफ से भी घिसेंगे, बढ़िया से साफ़ करेंगे। देखते रहिए आप लोग भी, साफ़ करके दिखाते हैं आप लोगों को। ठीक है दोस्तों,
देखिए बढ़िया से अपने तरीके से बढ़िया से साफ़ करने की कोशिश कर रहे हैं दोस्तों। जितना साफ़ हो जाएगा बढ़िया ही रहेगा। ये देखिए दोस्तों, हमने इसको बढ़िया से घिस के साफ़ कर दिया। अब जो बचा खुचा है फिर इसको वापस पटक पटक के निकाल लेंगे। जो भी इसमें जमा हुआ है पपड़ी दोस्तों सब निकल जाएगा। ये देखिए बढ़िया से क्लीन करने के बाद ये देखिए जो भी बचा खुचा है सब निकल जाएगा ऐसे पटकने से। ठीक है दोस्तों। दोस्तों अभी अच्छे से साफ़ हो चुका है, इसका जंग का पपड़ी सब निकल चुका है। तो हम अब इसमें देखिए पेंट लगा रहे हैं ब्लैक कलर का। जैसा कि हमने पहले ही बोला था कि इसको साफ़ करने के बाद हम इसमें जो है ब्लैक कलर का पेंट लगाएंगे। ये पेंट लगाने के बाद दोस्तों इसको हम धूप में रख देंगे थोड़ी देर सूखने के लिए। दोनों साइड में ये पेंट लगाएंगे। जब ये सूख जाएगा पेंट सूखने के बाद दोस्तों इस प्लेट को इसके ड्रम में जो है जहाँ पे ये लगा हुआ था इसको उस जगह पे बढ़िया से फिक्स करेंगे। फिक्स करने के बाद इसका ड्रम जो है बढ़िया से हम फिर वापस से बैठा देंगे। और इस मशीन को फिर हम आपको चला के दिखाएंगे आप लोगों को कि ये जो आवाज़ आ रही थी ये खनखनाहट की, ये सही हुई या नहीं। ये तो सही हो गई होगी दोस्तों, क्योंकि आप लोगों ने भी देख लिया अच्छे से कि इस मशीन के प्लेट में कितना जो है जंग का पपड़ी लगा हुआ था। ठीक है दोस्तों, तो आइए चलते हैं। जब तक ये सूखता है तब तक आप लोग दोस्तों मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। फिर इसके आगे वाला पार्ट मैं दिखाता हूँ दोस्तों कि ये प्लेट वापस कैसे लगाना है और मशीन को कैसे जो है मशीन में ड्रम कैसे फिट करना है। ठीक है दोस्तों, तब तक के लिए धन्यवाद।